हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे आप सब? उम्मीद है सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं लेके आई हूँ एक और पार्सल की अनबॉक्सिंग। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये जो प्रोडक्ट है फ्रेंड्स, कि हर किसी की किचन में यूज़ होने वाला प्रोडक्ट है। तो मुझे भी काफ़ी टाइम से मंगाना था, तो चलिए मैंने आज मंगा ही लिया इसको फाइनली। तो आपके साथ वीडियो शेयर करती हूँ। फ्रेंड्स, देखते हैं इसकी क्वालिटी कैसी निकली है। आप ही के सामने अनबॉक्सिंग कर रही हूँ। इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। अगर आपको भी चाहिए तो मैं हाईली रिकमेंड करूँगी, आप ले सकते हैं। बहुत अच्छी है इसकी क्वालिटी। और इसका जो कलर है ना, वो तो मुझे काफ़ी पसंद आया। इसमें दो कलर थे, एक रेड में और एक ये। मुझे ये न्योन सा कलर पसंद आया, तो मुझे आप अपनी चॉइस का ले सकते हैं। और क्वालिटी मैं फिर से कहूँगी फ्रेंड्स, बहुत अच्छी है। आप हाईली रिकमेंड करूँगी। अगर वीडियो पसंद आए, लाइक शेयर कमेंट करें। और अगर प्रोडक्ट चाहिए तो लिंक टाइप कर दें। बाय बाय गाइस।